गुच्ची। गाइस अपन वो फॉर्मेलिटी वाली अनबॉक्सिंग ही नहीं करेंगे, अपन फटाफट वाली अनबॉक्सिंग करेंगे क्या और रहेगा, अपने काम पे टकला ध्यान होगा देंगे। आफ्टर कमिंग टू बुट कैंप। चलो सर्वर का इश्यू लग रहा है मुझे, क्यों? चलो चलो चलो, रुको रुको, मेरे को फटाफट वाली अनबॉक्सिंग करने दो, एक सेकंड। हाँ कैमरा ठीक है ना, कैमरा एंगल ठीक है, वो यहाँ पे रखता हूँ, लैग हो रहा है क्या कहते यहाँ पे फटाफट खोलता हूँ, टाइम कम है, रुको गाइस टाइम कम है, आप बता देना कैसे लगे आपको। फटाफट खोलता हूँ, कोई वो नहीं है, कोई अनबॉक्सिंग का सीन नहीं है। लेट्स गो। मैं सोच रहा हूँ ना इसको, इनको पहनूं ना, इनको ऐसे ही शोपीस में सजा के रख लूं। रिस्टार्ट करता हूँ बिफोर हो ही जाएगा। दिस इज आर मेहनत। अरे बंदे चूची क्यों लिख रहे हैं बे? मर्सी क्या चूची क्यों लिख रहे हो, चूची क्यों लिख रहे हैं? क्या क्या क्या? ऑलरेडी देख, हाँ जिन्होंने देख लिए उनके लिए कोई दिक्कत नहीं, जिन्होंने नहीं देखे उनको दिखा रहा हूँ, ये अपनी मेहनत के पहले जूते हैं। कहाँ गए? पहले जूते, हाँ पहले भी तो किसी दोनों हैं। मतलब अच्छे वाले पहले जूते, मतलब अच्छे वाली परचेज, सेक्सी परचेज पहली है। अच्छा Guys, बाकी जूते